एक इंसान जैसा दिखने वाला डॉग रहता था। नाम था ड्यूक। ड्यूक ने आज अपने खेत में पहली बार लाल चमकता हुआ ट्रैक्टर चलाने का फैसला किया। वो स्टीयरिंग पकड़े बोला, आज सब्जियां मैं खुद बोऊंगा। व्रुर्र, ट्रैक्टर खेतों में दौड़ पड़ा। मिट्टी उड़ती, सूरज चमकता और हवा में घास की खुशबू फैलती। अचानक एक बड़ा पत्थर सामने आया। ड्यूक ने फुर्ती से ट्रैक्टर मोड़ा और धड़ाम होने से बच गया। वो हंसते हुए बोला, ड्राइविंग आसान नहीं लेकिन मजेदार बहुत है। शाम तक पूरा खेत तैयार हो चुका था। ड्यूक बैठा आसमान की ओर देखकर बोला, मैं हूँ डॉगी ड्राइवर और ये है मेरी दुनिया।